हेलो माय डियर ऑडियंस एवं हमारे नीटियन स्टूडेंट्स, जय हिंद। गोताखोर फ्लाइंग पायलट कफ एंड कोल्ड के अटैक होने पर, सर्दी होने पर अब गोताखोरी से फ्लाइंग पायलट हवाई जहाज़ को उड़ाने से छुट्टी ले लेता है। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए कि हमारा कान जो है, ह्यूमन ईयर, 3 पार्ट में डिवाइड है: एक्सटर्नल ईयर, मिडिल ईयर और इंटरनल ईयर। मिडिल ईयर में ईयर ऑस्किल होता है। यह एयर टाइट कैविटी है और इसका ओपनिंग फेरिंग्स में होता है, स्टैचियन ट्यूब के माध्यम से, जो हवा के प्रेशर को बैलेंस करता है। और कफ एंड कोल्ड के अटैक होने पर इसमें कफ एंड कोल्ड भर जाता है, जो हवा को इक्विलिब्रियम कंडीशन लाने पर बैलेंस करने का कंडीशन खो देता है। और इसके खोने के चलते गोताखोर जब पानी के अंदर जाता है तो वाटर प्रेशर बहुत हाई हो जाता है और कान के चदरा का फटने का डर हो जाता है। अंदर का प्रेशर कम, बाहर का प्रेशर ज़्यादा, चूँकि स्टैचियन ट्यूब इक्वलाइज नहीं कर पा रहा है। तो इस केस में गोताखोर गोताखोरी नहीं कर पाता है। फ्लाइंग पायलट जब फ्लाई करते हैं तो ऊपर एयर प्रेशर कम होता है और कान का जो स्टैचियन ट्यूब है, जो बैलेंस करता है, इसमें कफ एंड कोल्ड भरने के बाद सर्दी होने के केस में यह इक्वलाइज करना बंद कर देता है। और जब इक्वलाइज करना बंद कर देता है, यह नहीं कर पाता है बैलेंस, तो उस केस में एयर प्रेशर डिक्रीज बाहर साइड कर जाता है। तो इस केस में भी कान के चदरा का, जिसको टिम्पेनम बोलते हैं, इंजर्ड होने का डर होता है। तो इस केस में पायलट छुट्टी ले लेते हैं। हाँ, दवा लेके, कफ एंड कोल्ड का दवा लेके फ्लाइंग पायलट उड़ा सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं करते, ऐसा मना किया जाता है। क्यों? उसमें नींद आती है, कुछ ऐसा चीज़ मिला रहता है जिससे नींद आती है और फ्लाइंग पायलट को हर समय सजग रहना है, इसलिए इस तरह की दवाई यूज करने से मना किया जाता है। लोग फ्लाइंग पायलट छुट्टी ले लेते हैं। तो इस तरह साइंटिफिक मैसेज आप हमारा सुन रहे हैं। जो लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट दीजिए, बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। फिर मिलेंगे। थैंक यू एक गुड मैसेज के साथ।